प्रकृतिर अमूल्य उपहार बेलपत्र फिंगुछंती कि पूजा रे चढ़ाउथिबा बेलपत्र एते शक्तिशाली बोली जानिछंती कि प्रतिदिन 2टी बेलपत्र खाइले शरीर रे होई पारे चमत्कार। केवल शिवंक प्रिय नुहे स्वास्थ्य पाई भी अमृत बेलपत्र। आपण बेलपत्र को केवल शिव पूजा व्यवहार करते कि जदि हाँ तेज आज खबर आपण को आश्चर्य करदेव, कारण महादेवों प्रिय यह साधारण बेलपत्र भितर लुचि रही अनेक स्वास्थ्य रहस्य। वर्ष वर्ष धरी आयुर्वेद में बेलपत्र को औषधीय गुण में भरपूर बोली मनाଯାଏ। एथिरे थिबा एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन और अन्य पोषक तत्व शरीर को सुस्थ रखिबारे सहायक होइपारे। प्रथम कथा हेउछि मधुमेह। किछि गवेषणा अनुसार बेलपत्र रक्त रे शर्करा स्तर नियंत्रण रे सहायक होइपारे। तेबे जे माने डायबिटीज रे पीड़ित सेमाने डाक्टरक परामर्श बिना एहाको औषधर विकल्प भाबे नेबा उचित नहे। द्वितीय आसुछि पाचन समस्या। हजम ठीक न हेबा, पेट भारी लागिबा किंबा कोष्ठकाठिन्य भली समस्या रे बेलपत्र उपकारी बोली आयुर्वेद रे कहाଯାଏ। यह अंतनली को सक्रिय रखी पाचन प्रक्रिया को सुधारिबारे सहयोग करिपारे। रक्तहीनतारे मध्य बेलपत्रर भूमिका रही। आयरन भली पोषक तत्व थिबारु एहा हिमोग्लोबिन वृद्धि रे सहायक होइपारे। तेबे एहाको संतुलित खाद्यर एक अंश भावे खाइबा उचित। एतिକି नुहे बेलपत्र रे एंटीबैक्टेरियल, एंटी फंगाल और एंटी भाइराल गुण थिबा कथा मध्य कहाଯାଏ। तेणु यह शरीर रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाइबा सह त्वचा समस्या मध्य किछि मात्रा रे सहायक होइपारे। हेले गोटे कथा मन रखंतु, बेलपत्र जेते उपकारी होना काहेकि यह कोनोसी औषधर विकल्प नहे। यदि आपण कोनोसी गुरुतर रोग रे पीड़ित किंबा नियमित औषध खाउछंती तेबे एहाकु खाइबा पूर्व निश्चय डाक्टर किंबा आयुर्वेद विशेषज्ञ परामर्श नियंतु। छोट बेलपत्र किंतु एहार उपकारिता जानिले बुझिपारिबे काहेकि एहाकु केवल पूजार पत्र नहे बरं प्रकृतिर अमूल्य उपहार बोली कहाଯାଏ। ब्यूरो रिपोर्ट, ओडिया एक्सप्रेस।